ये 86 एनिवर्सरी है सादिकाबाद की। ये हर साल बड़े पुरजोश तरीके से मनाई जाती है। हमारा साल यहाँ पर हर साल लगता है और हम इसमें भरपूर शिरकत करते हैं। अपने मुकम्मल बर्ड्स के साथ यहाँ पर जाते हैं और कोशिश करते हैं कि इन्वाइट करते हैं लोगों को, सब आएँ यहाँ पर। तकरीबन यहाँ पर अपने बर्ड्स की सेल पर जो परचेजिंग है वो भी कर देते हैं। तकरीबन जो कुछ होता है, मतलब कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ें जो हमने इस शो के लिए ख़ास रखी होती हैं वो भी लेके आते हैं ताकि हर किसी को इससे फ़ायदा हो सके। अस्सलामु अलैकुम एंड वेलकम टू एग्जॉटिक बर्ड। हम मौजूद हैं सादिकाबाद बर्थडे फेस्टिवल में, जहां मुख्तलिफ किस्म के स्टॉल्स लगाए गए हैं। जिला रहीम यार खान की तहसील की हैसियत रखने वाला शहर सादिकाबाद पाकिस्तान का पहला शहर जिसकी सालगिरह मनाई जाती है और हर साल बाकायदा केक काटा जाता है। हम इस वक्त फेस्टिवल में मौजूद हैं जहां कई किस्म के मुख्तलिफ स्टॉल्स मौजूद हैं। वहीं हमारे दोस्त, हमारे भाई इंजीनियर उस्मान अली ने भी बर्ड्स का स्टॉल लगाया हुआ है। स्टॉल पर मुख्तलिफ किस्म के खूबसूरत परिंदे जो कि हम एक एक करके आपको दिखाने वाले हैं, साथ में परिंदों का दाना और मेडिसिन भी मौजूद हैं। तो आइए उस्मान एग्जॉटिक बर्ड्स की जानिब से लगाए गए स्टॉल पर रखे गए मुख्तलिफ किस्म के खूबसूरत परिंदे देखते हैं। ये है ब्लू पर्सनाटा, खूबसूरत परिंदा जिसकी मार्केट कीमत तकरीबन 5 से 6 हज़ार रुपये है। ये है ब्लैक मास्क जिसे येलो चेस्ट भी कहते हैं। इसकी कीमत तकरीबन पर पेयर 4 से 5 हज़ार रुपये है। इसे रंप कहते हैं। इसमें येलो कलर का मेल है और दूसरी फीमेल। ये पर्सोपाइड, इसका मार्केट रेट तकरीबन 15,000 से अबव है। यहाँ एक पेयर कॉमन लुटिनो, एक पेयर ब्लू पर्सनाटा और एक फिशर का पेयर है। ये है पीच फेस, एक पेयर की कीमत तकरीबन 4 हज़ार रुपये। बजरीगार, फेलो एंड रेड आइज।
होगो के साथ एग्जीबिशन के पेयर्स। कामन बजरीगार। अभी कुछ ही देर में होने वाला है। सालगिरह सादिकाबाद अखबार अकमल शाहिद खान साहब की एक बहुत बड़ी काविश है। मुख्तलिफ किस्म की फेंचेस। 18 नवंबर 1935 को अकमल शाहिद खान साहब के नाम जाता है। बाकायदा शताब हो जाएगा। हम आने वाले की बाइक पंडाल के अंदर है, बरात मेहरबानी वो बाहर में है। सादिकाबाद की एक मशहूर शख्सियत जनाब शाहराना साहब को मैं दावत दूंगा वो तशरीफ लाए और बड़ा साथ दिए। और पाकिस्तान का पहला ऐसा शहर जिसकी बाकायदा गोल्डियन फेंच कीमत 12 से 15,000 रुपए। खरीदने कोशिश के लिए यहाँ पर बैठ के बुलाया गया। अकमल साहिब ने अभी कुछ ही देर बाद 80 सालगिरह बाकायदा इफ्तिताह होने वाला है। 18 ये है ड्राव। अभी कुछ ही देर में होने वाला है। सबके चेहरे पे मुस्कुराहट। लॉरी एक खूबसूरत परिंदा। मार्केट कीमत तकरीबन 70,000 रुपए पर पेयर। ये है रोज बुर्की। इसका मार्केट रेट 20 से 25,000 रुपए है। ये फ्लेमिंगो की जोड़ी है जो कि लोग घरों में भी पालते हैं।
मंदरीन ढक है ये, कीमत 40,000 रुपये। ये है जी कैलिफोर्निया कॉयल। पाकिस्तान में इसकी कीमत तकरीबन 30,000 रुपये है। ये येलो फिल, इसकी कीमत 25,000 रुपये। वाइट फिल, कीमत 15,000 रुपये। ब्लू मेग पाई चिक्स, कीमत 22,000 रुपये। सुरखाब, कीमत 30,000 रुपये। सुरखाब की दूसरी किस्म, कीमत 20,000 रुपये। ये रेड गोल्डन फिजेंट है, कीमत 25,000 रुपये। शामों का पेयर, कीमत 3.5 लाख रुपए। और अपना ब्लड डोनेट करें। रिंग नेक, टाकिंग एंड टैम्ड। ये है दुनिया का एक खूबसूरत परिंदा मकाओ, जिसकी एज तकरीबन 7 से 8 माह है। ये तकरीबन 2 लाख रुपए का खरीदा गया है।
निशान आपके अल खिदमत फाउंडेशन